हेलो गाइस, आज हम बनाएंगे अदरक अजवाइन का हलवा जो सर्दी खांसी के लिए बहुत ही अच्छी दवा है। ये देखिए, हमने 1 कटोरी गेहूं का आटा ले लिया है। फिर हमने कढ़ाई रख लिया है। कढ़ाई में 1 चम्मच देसी घी डाल दिया है। उसके बाद आटे को डाल देंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक इसे भून लेंगे। ये देखिए, आटा भून चुका है। हम अदरक अजवाइन को पीस लेंगे और इसमें हम हल्दी का गांठ डाल देंगे। गांठ वाली हल्दी जो होती है उसको पीस लेंगे। ये बहुत ही फ़ायदा करता है सर्दी खांसी में। आप इसे ज़रूर बनाइएगा, आपको ये बहुत ही आराम देगा खांसी जुकाम में। उसी कढ़ाई में हम सरसों का तेल डाल देंगे। अब आटे का घोल बना लेंगे। इसमें देखिए 1 कटोरी चीनी भी डाल दिया हमने। इसे पानी डालकर अच्छे से आटे को मिला लेंगे। ये देखिए, हमने मिला लिया है। ये देखिए, तेल हमारा गरम हो चुका है। इसमें हम आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। उसके बाद जो पेस्ट बनाया है उसको डाल देंगे। धीमी आंच पर इसको हम भून लेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक ये तेल ना छोड़ दे। ये देखिए, मसाला अच्छे से भुन गया है। अब इसमें आटे का घोल डाल देंगे। इसे भी हम मीडियम फ्लेम पे ही धीरे धीरे पकाएंगे, चलाते रहेंगे बीच बीच में। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगेगी तो कमेंट करके बताइएगा और लाइक ज़रूर करिएगा, और नए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ये देखिए, हमारा अजवाइन अदरक का हलवा तैयार हो चुका है। आप इसे सर्दी खांसी में बनाकर खाइएगा, रामबाण का काम करेगा।